हजारों डॉलर कमाने की काबिलियत है तुम में, फिर भी $10 की चाय बेचने के लिए बेकार की ये मेहनत कर रही हो। अजीब है कि आपको मेरी मेहनत नजर आ रही है, लेकिन मेरे दिल की आवाज नहीं सुनाई दे रही। हमारी पड़ोसन सुजाता ने तुम्हें रास्ते पर चाय बेचते हुए देखा है। पॉइंट नंबर 1, जब तक हम कुछ गलत नहीं करते हैं तो हमें शर्मिंदा होने की या फिर घबराने की कोई जरूरत नहीं है। पॉइंट नंबर 2, मैं रोड पर तमाशा नहीं कर रही थी, अपना प्रोडक्ट बेचने की कोशिश कर रही थी। पॉइंट नंबर 3, मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि सुलोचना या सुजाता क्या सोच रही है, मैं वही करूंगी जो मेरा दिल कहेगा।